क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ जीव प्रकाश कैसे प्रोड्यूस करते हैं? स्वागत है बायोल्यूमिनेसेंस की चमत्कारी दुनिया में। बायोल्यूमिनेसेंस एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें जीव रोशनी उत्पादन करते हैं। फायरफ्लाइज और समुद्री प्राणी जैसे जेलीफिश, एंगलरफिश इत्यादि जैसे क्रिएचर्स इस कमाल को दिखाते हैं। इन प्राणियों के शरीर में ल्यूसीफेरिन नामक केमिकल होता है जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते ही रोशनी उत्पादन करते हैं। ये रोशनी अलग अलग रंग और तेज में हो सकती है और इसका इस्तेमाल ये प्राणी शिकार पकड़ने, दुश्मनों को भगाने और अपने साथियों को सिग्नल देने के लिए करते हैं। बायोल्यूमिनेसेंस सिर्फ एक प्राकृतिक वंडर नहीं बल्कि साइंटिस्ट इससे नए तरीके ढूंढ रहे हैं मेडिसिन और टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल करने के लिए, जैसे बैक्टीरियल डिटेक्शन, जीन एक्सप्रेशन स्टडीज एक्सेट्रा। नेचर कितनी अजीब और सुंदर है ना?